नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस कंप्यूटिक्स लैब यूट्यूब टेक्निकल चैनल में। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको कहा था कि मैं आपको बेल्ट्रॉन एग्ज़ाम कंप्यूटर टाइपिंग से रिलेटेड आपको मैं कुछ टिप्स बताऊंगा। सफलता कैसे आप कंप्यूटर टाइपिंग के एग्ज़ाम में कैसे सफलता प्राप्त कर सकते हैं। कुछ ऐसे टेक्निक हैं जिसे आपको दिमाग में रखने पड़ते हैं, उस समय आपको कॉन्शियस रहने पड़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट के पास अच्छे टाइपिंग स्पीड होते हुए भी वो जो है एग्ज़ाम में फेल कर जाते हैं ड्यू टू सम नर्वस पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप कह सकते हैं, या उस समय जो है वो स्पीड पाने के चक्कर में और भी ज़्यादा रफ्तार पाने के चक्कर में जो है बहुत ज़्यादा गलतियां करने लगते हैं, जिसके कारण जो है टाइपिंग एग्ज़ाम में वो छटते चले जाते हैं। तो ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग टाइपिंग सीख चुके हैं और टाइपिंग के ऊपर जो है वो एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, चाहे वो बेल्ट्रॉन का ही क्यों ना हो, अदर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जैसे CRPF, CISF, CPCT, बहुत सारे ऐसे कंप्यूटर टाइपिंग एग्ज़ाम हैं जिसमें कैंडिडेट के पास हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग से रिलेटेड अच्छी खासी गति होनी चाहिए और एक्यूरेसी यहाँ पे बहुत मायने रखती है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप कंप्यूटर अगर टाइपिंग टेस्ट कहीं देने जा रहे हैं, या आप घर में भी टाइपिंग ट्यूटर सॉफ्टवेयर जैसे आप हमारा टाइपिंग ट्यूटर सॉफ्टवेयर जैसे महेश टाइपिंग ट्यूटर को भी आप के ऊपर भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और ये चेक कर सकते हैं कि हम कितना स्पीड के साथ कोई भी कंप्यूटर हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग कर रहे हैं, या कितना एक्यूरेसी के साथ जो है हम हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग कर रहे हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहली जो पॉइंट हम कवर करने जा रहे हैं वो है आपके सिटिंग पोजीशन से रिलेटेड। सिटिंग पोजीशन का मतलब है दोस्तों कि जब भी आप कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम दें तो आप सबसे पहले मेक श्योर करें कि आप जिस चेयर पे बैठे हुए हैं वो चेयर सही तरीके से एडजस्ट होना चाहिए। अगर वो व्हील वाली चेयर है जिसके नीचे वो जो पहिया जैसी चक्का लगी हुई होती है, तो अगर आपको उस व्हील चेयर पे बैठने का मौका मिलता है और देन आपको कंप्यूटर टाइपिंग एग्ज़ाम देने हैं, तो मेक श्योर कि आप जब टाइपिंग दे रहे हो तो आप अपने व्हील चेयर को आगे पीछे दाएं बाएं का इस्तेमाल ना करें, आप उसे मोशन में ना लाएं। ओके, कोशिश करें कि अगर आपको फिक्स चेयर मिलती है जिसमें व्हील्स नहीं होती है, वो फिक्स चेयर ही कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट के लिए बेटर होती है। आप अपने घरों में अगर कंप्यूटर टाइपिंग के ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हैं, टेस्ट दे रहे हैं, तो आपको व्हील चेयर के ऊपर नहीं देने हैं। फिक्स चेयर अपने लिए खरीदिए, परचेज कीजिए और देन फिक्स चेयर पे बैठकर आप कंप्यूटर टाइपिंग के ऊपर सही से अपने सिटिंग पोजीशन को अरेंज करें। और दूसरी बात यहाँ पे ये आती है कि आप जिस भी चेयर का इस्तेमाल कर रहे हो तो मेक श्योर कि आपकी जो सिटिंग पोजीशन है वो 90 डिग्री पे होनी चाहिए। ओके, 90 डिग्री पे होनी चाहिए। आपकी जो आपका बॉडी है वो 90 डिग्री कर्व होना चाहिए, और ये जो आप पीछे जो सपोर्ट के रूप में आप इसको समझ सकते हैं, इसका आप फुल इस्तेमाल करें। अगर आपका ये व्हील चेयर पे आपको कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम दिया जा रहा है या आप देने जा रहे हैं, तो ये जो आपकी व्हील चेयर की जो पीछे वाला जो सपोर्ट के लिए यूज होता है, इसे आप फिक्स कर ले, क्योंकि बहुत सारे चेयर में ये फिक्स और अनलॉक और लॉक करने की फैसिलिटी होती है। अगर ये अनलॉक रहेगी तो आप कभी ऐसे होंगे तो हो सकता है कि आप बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेस हो जाएं, जिसके कारण आपकी दूरी जो होगी कीबोर्ड से वो बढ़ जाएगी। सो मेक श्योर कि आप अपने बॉडी को 90 डिग्री पे रखें, इसे फिक्स करें। इसे आपको फिक्स करने से क्या होगा कि आपका जो हैंड होगा वो कीबोर्ड के नज़दीक आएगा और आप दूर नहीं जाएंगे कभी, जब भी आप टाइपिंग गति को प्राप्त कर रहे हो या टाइपिंग कर रहे हो। तो मेक श्योर कि आप 90 डिग्री पे बैठे हुए हो और व्हील चेयर का इस्तेमाल ना करें, और इसे आपको सपोर्ट में आपको लॉक कर देने हैं। अगर ये बैक पैनल जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसे सपोर्ट के रूप में लोग इस्तेमाल करते हैं बैठने के लिए, तो ये फिक्स हो, ये भी अनलॉक ना हो, ये खुल ना जाए। ऐसा आपको मेक श्योर रखना पड़ेगा। एग्जाम के टाइम में भी आप चेयर पे जरूर खासा ध्यान रखें कि जिस चेयर पे आप बैठ रहे हैं वो व्हील चेयर अगर है तो आपको ज़्यादा कॉन्शियस होकर बैठने हैं, और ये लॉक कर ले सपोर्ट के लिए। ओके, और आपका जो बॉडी लैंग्वेज होगी वो 90 डिग्री के ऊपर आनी चाहिए, ताकि आप अपने कीबोर्ड के ऊपर इस तरह से आप सही से हैंड को ओवर कर सके कीबोर्ड के ऊपर। ठीक है,
सो अगली बात करते हैं सिटिंग पोजीशन के बाद, यानी सिटिंग पोजीशन से ही रिलेटेड है, बट ये जो आपको सामने में मॉनिटर मिलेगी वो मॉनिटर 90 डिग्री पे एंगल नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी आपको बेंट रखने हैं, थोड़ी सी ऊपर की तरफ आपको बेंट रखने हैं, नीचे की तरफ बेंट ना रखें, ऊपर की तरफ बेंट रखने हैं और देन आपको टाइप करने हैं। ये आपके सिटिंग पोजीशन से रिलेटेड है। आपकी जो चेयर होनी चाहिए वो व्हील चेयर नहीं होनी चाहिए, फिक्स चेयर पे प्रैक्टिस करनी है, ये आपको फिक्स करने हैं। बॉडी आपके 90 डिग्री पे होनी चाहिए और इसका फुल इस्तेमाल करें, ओके। और कीबोर्ड को अपने पास रखें और ज़्यादा दूर भी कीबोर्ड को नहीं रखना है। आपका जो हैंड है वो कीबोर्ड से ज़्यादा दूर नहीं होनी चाहिए, कीबोर्ड आपके पास होनी चाहिए। और जो आपको मॉनिटर स्क्रीन मिली हुई है वो मॉनिटर स्क्रीन में आप उसको थोड़ा सा बेंट करें, 90 डिग्री पे आप ना रखें उसे, क्योंकि 90 डिग्री में कुछ ऐसे मॉनिटर होते हैं जिसमें रिफ्लेक्शन आती है और रिफ्लेक्शन आने से आपको कहीं पे जो पैसेज मिलेगा तो आपको हो सकता है फुल स्टॉप, जो कि बहुत ही पॉइंट होती है छोटी सी, वो फुल स्टॉप या इन्वर्टेड कॉमा या एपोस्ट्रोफी एस में जो ऊपर से आपको एपोस्ट्रोफी एस लिखते हैं वो पॉइंट आपको दिख नहीं पाती है अगर आपकी मॉनिटर की स्क्रीन रिफ्लेक्ट हो रही है। तो अक्सर मॉनिटर की स्क्रीन रिफ्लेक्ट करती है आपकी आंखों से जब वो 90 डिग्री पे होती है। तो 90 डिग्री पे नहीं रखें मॉनिटर के स्क्रीन को, थोड़ा सा उसको ऊपर की तरफ बेंट करके रखें, ओके। तो आपका ये सिटिंग पोजीशन है जो आपको एग्जाम देते टाइम कंसीडर करने हैं, ध्यान में रखने हैं, ओके। दूसरी जो टॉपिक है इसमें सिटिंग पोजीशन के बाद आती है होम पोजीशन की। होम पोजीशन की अगर हम बात करें तो कीबोर्ड के ऊपर जो आपको जो भी कीबोर्ड मिले, अभी तक श्योर नहीं होती है कि कौन से गवर्नमेंट एग्जाम में, कौन से कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कंप्यूटर के जो कीबोर्ड मिलते हैं वो HP के भी हो सकते हैं, डेल के भी हो सकते हैं, IBM के हो सकते हैं, प्रो डॉट के हो सकते हैं। अगर हम बात करें तो प्रो डॉट सबसे ज़्यादा आपको संभावना हो सकती है मिले, क्यों? क्योंकि प्रो डॉट एक बजट कीबोर्ड है और जहाँ पे लॉट में कैंडिडेट से एग्जाम लेने हैं टाइपिंग की, तो जो सामने वाली कंपनी होती है जो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट कराती है वो भी ये ध्यान रखती है कि महंगा कीबोर्ड का इस्तेमाल करेंगे तो हमारा जो बजट होगा वो काफ़ी महंगा होगा कंप्यूटर के ऊपर, इसलिए वो बजट कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं। यानी प्रो डॉट आप कह सकते हैं। प्रो डॉट कंपनी की जो कीबोर्ड आती है मोस्टली अधिकतर टाइपिंग एग्जाम में आपको प्रो डॉट कंपनी का कीबोर्ड आपको मिलेगा, या HP और डेल का भी मिल सकता है। जो 350 से 400 रुपए में जो कीबोर्ड आती है वो कीबोर्ड जो है आपको देखने को मिल सकती है। तो होम पोजीशन कहने का मतलब ये हुआ कि जो लोग इंग्लिश टाइपिंग जानते हो या हिंदी टाइपिंग जानते हो, तो जो उसमें बीच वाली रो होती है जिसपे ASDFG सेमीकोलन LKJH लिखी हुई होती है, जो बीच वाली लाइन है वो है होम पोजीशन। होम पोजीशन रो उसे कहा जाता है और होम पोजीशन रो से जो टॉप पे है उसे हम अपर रो और होम पोजीशन रो से जो नीचे है उसे हम बॉटम रो कहते हैं। अपर रो के बाद आती है न्यूमेरिक रो, ओके। सो आपको ध्यान रखना है कि पूरे कीबोर्ड के ऊपर जो आपकी जो होम पोजीशन होनी चाहिए, ये 8 फिंगर का आप इस्तेमाल करते हैं, ये 2 थंब का आप इस्तेमाल, इसमें से एक थंब का इस्तेमाल जो लेफ्ट हैंड के लिए है वो स्पेस बार की को प्रेस करने के लिए यूज किया जाता है, लेकिन जो लेफ्टी यूजर है उनके लिए, जो राइटी यूजर है उनके लिए राइट थंब का इस्तेमाल किया जाएगा स्पेस बार को प्रेस करने के लिए। बहुत सारे लोग स्पेस बार को प्रेस करते हैं इस 4 फिंगर से, वो ले आते हैं 4 फिंगर पे जो है स्पेस प्रेस करते हैं, फिर से अपने होम पोजीशन पे फिंगर को सेट करते हैं, या कोई ऐसे भी हैं जो इस फिंगर से जो है स्पेस को प्रेस करते हैं, फिर होम पोजीशन पे जाके अपने हैंड को रखते हैं। तो ऐसे में आप गलती कर पाएंगे क्योंकि आपकी स्पीड भी नहीं बढ़ेगी और आप जो है एक्यूरेट टाइप भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको कभी भी स्पेस बार का इस्तेमाल लेफ्ट अंगूठा से या राइट अंगूठा से ही लेने हैं। लेफ्टी जो यूजर है उनके लिए लेफ्ट ये जो है अंगूठा काम आ जाएगी, लेकिन जो राइटी है वो राइट थंब का ही इस्तेमाल करेंगे, जो कि मोस्टली राइटी यूजर होते हैं जो राइट थंब का इस्तेमाल करते हैं स्पेस बार की को प्रेस करने के लिए। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं कि होम पोजीशन जो है ASDFG H वाला जो लाइन है और सेमीकोलन LKJH वाली जो लाइन है ये हमारी होम पोजीशन कहलाती है, जिसमें अगर आप देखें तो F और J बटन पे हल्की सी एज लाइन होती है, हल्की सी, अभी भी आप कीबोर्ड की तरफ अगर देख रहे हो तो हल्की सी एज लाइन होती है F और J पे, उसको हमेशा फील करें इस दोनों फिंगर से हमेशा कीबोर्ड के ऊपर जो आप हैंड को रख रहे हैं उसे हमेशा फील करें, क्योंकि एज लाइन से पता चलती है कि आपकी जो होम पोजीशन है ये 4 और 4 8 फिंगर की वो बिल्कुल सही पोजीशन पे है। तो आगे बात करते हैं दोस्तों कि होम पोजीशन में जो दूसरी कंसीडर करने वाली पॉइंट है वो है कि जब आप अपने कीबोर्ड पे फिंगर को रख रहे हो तो
ये कोशिश ना करें कि अपने फिंगर के ऊपर ही जो आपकी रिस्ट पोजीशन है, ये जो आपकी रिस्ट पोजीशन है, ये रिस्ट पोजीशन के ऊपर कई सारे लोग अपने पूरे बॉडी का वेट डाल देते हैं और ऐसे करके टाइप करते हैं जैसे पूरा बॉडी का जो वेट है वो आपकी रिस्ट पे आ गई। ओके, आपको कहीं ना कहीं पे आपको स्टैंड मिल जाती है रिस्ट को रखने के लिए। रिस्ट को कभी भी जब भी आप कीबोर्ड के ऊपर टाइप करें तो रिस्ट को कभी भी फिक्स ना करें। आपको स्टैंड के रूप में रिस्ट का इस्तेमाल नहीं करने हैं। आपकी जो रिस्ट है वो एयर में होनी चाहिए। कीबोर्ड की जो पैनल होती है और जिस पे कीबोर्ड रखी हुई है, यानी जैसे टेबल पे हो या किसी ट्रे के अंदर हो कीबोर्ड, तो आप रिस्ट का इस्तेमाल ऐसा ना करें कि उस टेबल या ट्रे के ऊपर उसे आप उसके पूरे बॉडी को उस रिस्ट के ऊपर ले आते हैं और देन आपकी जो फिंगर है वो मूव कर रही है। नहीं, ऐसा ना करें। आपकी जो होम पोजीशन कहती है कि आपकी रिस्ट एयर में होनी चाहिए, कीबोर्ड से एयर में रिस्ट होनी चाहिए, यूं होनी चाहिए। और रिस्ट को अगर आप फिक्स कर देते हैं तो आपकी फिंगर जो मूवमेंट हो रही है कीबोर्ड के ऊपर, उसमें प्रॉब्लम आ जाती है, लिमिट हो जाती है। आपकी जो मूवमेंट है वो फ्रीडम के रूप में मूव नहीं कर पा रही है जहां तक आपकी जो फिंगर है पहुंचनी चाहिए पूरे कीबोर्ड के ऊपर। कीबोर्ड आपको पियानो की तरह चलाने होते हैं। जैसे एक पियानो को देखते होंगे, जो पियानो चलाते हैं कहीं और देख रहे होते हैं लेकिन पियानो उनकी चल रही होती है और धुन निकल रही होती है। तो आपको भी कीबोर्ड जो है ना, जब आप टाइप करते हैं तो सोचिए कि जो पियानो वाले हैं कभी भी उनका रिस्ट देखिएगा, उनका रिस्ट फिक्स नहीं होता है, फिक्स नहीं। ये रिस्ट को कभी भी आपको फिक्स नहीं करने हैं, इनको आप एयर में रखिए, क्योंकि फिंगर को मूवमेंट में जो है पूरी तरह से आज़ादी दीजिए जहां भी आप ले जाना चाहते हैं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपके फिंगर्स के पहुंच से बहुत दूर होती है कई सारी कीज। ओके, तो इसीलिए जहां आप रख रहे हैं, जैसे टॉप रो में, बॉटम रो में आप बात कर लीजिए, न्यूमेरिक रो में बात कर लीजिए, ये सभी जो कीज हैं आप जहां पे रख रहे हैं कीबोर्ड के ऊपर फिंगर, वहां से कई डिस्टेंस पे है। तो अगर आप रिस्ट फिक्स कर लेंगे तो वहां तक पहुंच नहीं पाएंगे जहां तक आपको अपने फिंगर को उस की के ऊपर पहुंचाने हैं। ओके, सो ये सब बातें आपको होम पोजीशन से रिलेटेड है। जब आप कीबोर्ड के ऊपर हाथ को रखें तो बहुत ही आसानी से फ्रीडम के रूप में उसको यूज करें। ओके, चलिए आगे हम बात करते हैं। बहुत सारे लोगों की जो मैटर है वो है स्पीड से रिलेटेड। माय डियर फ्रेंड, यूट्यूब पे आपको कई सारी वीडियो मिलेगी जो कहेगी कि 2 दिन में टाइपिंग स्पीड, 1 दिन में टाइपिंग स्पीड को बढ़ाइए, 6 घंटे में टाइपिंग स्पीड को बढ़ाइए, 10 दिनों में टाइपिंग स्पीड को बढ़ाइए, इंग्लिश हो या हिंदी हो। लेकिन ऐसी स्पीड आप अचीव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि एक एवरेज स्पीड, कम से कम एक एवरेज स्पीड मानी जाती है 40 वर्ड पर मिनट को। 40 वर्ड पर मिनट आप कभी भी 2 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन के प्रैक्टिस में अचीव नहीं कर सकते हैं तो नहीं कर सकते हैं। ये बात आप क्लियर दिमाग में फिक्स कीजिए। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक आप स्पीड को अचीव नहीं कर पाएंगे। स्पीड आपको प्रैक्टिस से ही आती है, और ऐसी नहीं है कि प्रैक्टिस मतलब व्हाट, कि आप एक दिन में 4 घंटा 5 घंटा टाइप कर रहे हैं और 2 से 3 दिन में आपकी 40 स्पीड आ जाएगी। नहीं, बिल्कुल नहीं आएगी। आपको एक एवरेज स्पीड, जो इंग्लिश की एवरेज स्पीड मानी गई है वो 40 वर्ड पर मिनट मानी गई है, और हिंदी की जो एवरेज स्पीड मानी गई है वो 35 वर्ड पर मिनट मानी गई है। लेकिन फिर भी देखिए कि आपके जो एग्जाम्स होते हैं, गवर्नमेंट के एग्जाम्स होते हैं, उसमें इंग्लिश में किसी एग्जाम में 30 वर्ड पर मिनट की डिमांड होती है, किसी में 35 वर्ड पर मिनट की डिमांड होती है इंग्लिश टाइपिंग के लिए। लेकिन कई सारे ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं जिसमें हिंदी की जो टाइपिंग होती है वो 25 वर्ड पर मिनट की भी जो है गति मांगी जाती है, और 30 वर्ड पर मिनट की भी गति मांगी जाती है हिंदी टाइपिंग के ऊपर। तो आपको ये जो एवरेज स्पीड हम बता रहे हैं 40 की इंग्लिश के लिए और 35 यानी 35 की स्पीड हिंदी के लिए, ये कभी भी आप 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 10 दिन में अचीव नहीं कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये फैक्ट है। जब तक आप अपने कंप्यूटर टाइपिंग स्किल्स के स्पीड को 6 महीने तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे, यस 5 to 6 मंथ, 4 मंथ, 5 मंथ, 6 मंथ आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है, तब जाके आप एक 35 वर्ड पर मिनट, 44 वर्ड पर मिनट या 45 और 50 वर्ड पर मिनट तक की भी एवरेज स्पीड
आप अचीव कर पाएंगे जब आप अपने कंप्यूटर के हिंदी टाइपिंग को 3 से 4 घंटा 2 घंटा टाइप कर रहे हैं, इंग्लिश टाइपिंग को 2 से 3 घंटा 4 घंटा टाइप कर रहे हैं, या आप पर डे 1-1 घंटा भी अगर आप टाइप करेंगे तो विद इन 4 मंथ 3 मंथ और 5 मंथ में भी जो है आपकी स्पीड 25-30 तक पहुंच जाती है, 35 तक भी पहुंच सकती है। लेकिन ये ऐसा कतई नहीं है कि आप 1 दिन में, 2 दिन में, 3 दिन में, 10 दिन में 40 की वर्ड अचीव कर ले, क्योंकि अभी आप नया नया सीखे ही हैं। ऐसा कभी नहीं हो सकता है। ओके, तो स्पीड अगर आपको बढ़ानी है तो आप प्रैक्टिस जारी रखिए, प्रैक्टिस आपको जारी रखने हैं। और दूसरी ये बात है, स्पीड बढ़ाने के टाइम पे आपको अगली वर्ड जब आप टाइप कर रहे होते हैं तो बिल्कुल कॉन्सेंट्रेशन, जो फोकस है ना, वो अपने मैटर के ऊपर डालिए। आप अदर रेस्ट ऑफ दी जो टॉपिक आपके दिमाग में है, आपके लाइफ में है, उसको छोड़ दीजिए। पूरा का पूरा कंसंट्रेशन आप अपने पैसेज के ऊपर डालिए। और पैसेज में हमेशा जब जो वर्ड आप टाइप कर रहे हैं, करेंट वर्ड जो आप टाइप कर रहे हैं, अगली वर्ड को हमेशा स्कैन करते रहिए कि अगली जो मैं करेंट वर्ड टाइप कर रहा हूं और अगली वर्ड जो आने वाली है वो कौन सी है। स्कैनिंग पोजीशन में रहिए, अगली वर्ड को हमेशा स्कैनिंग कीजिए। तो स्पीड की एक और कंसीडरेशन पॉइंट है कि अगर आप जब आप टाइप कर रहे हैं, जैसे आप जो करेंट वर्ड टाइप कर रहे हैं, तो अगली 2 से 3 वर्ड को आप हमेशा स्कैन करते रहिए और देखिए कि अगली वर्ड अगर ए आ रही है तो सिंपली आप ए प्रेस कर पाएंगे। अगर डी आ रही है, THE द आ रही है, तो आप सिंपली प्रेस कर पाएंगे THE डी। लेकिन अगली वर्ड अगर लंबी चौड़ी है, लंबी वर्ड है, जैसे सपोज दैट अपॉर्चुनिटीज, तो अपॉर्चुनिटीज में लगभग 8 to 9 कैरेक्टर्स हैं, तो आपको थोड़ा स्पीड में ब्रेक लगाने हैं, क्योंकि एक्यूरेसी भी मैटर करती है। तो अगली वर्ड हमेशा स्कैनिंग पोजीशन में रहिए कि अगली वर्ड जो है, करेंट वर्ड के बाद जो अगली वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड, वो शॉर्ट है या लॉन्ग है। अगर शॉर्ट है तो आप अपना स्पीड को मेंटेन रखिए। अगर लॉन्ग है तो अपने स्पीड में थोड़ा सा ब्रेक लाइए, क्योंकि एक्यूरेसी भी मैटर करती है, जो आपको अपने कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट में सफलता दिलाएगी। तो यहाँ पे शॉर्ट वर्ड को आप आसानी से स्कैन कर पाएंगे। लॉन्ग वर्ड है 7 to 8 9 10 और 12 कैरेक्टर की है, तो आप वहां पे आराम से टाइप करें, स्लो गति में जाए। ओके, अगर आपकी स्पीड 50 की है 40 पे आ जाए, अगर आपकी स्पीड 40 पे है 30 पे आ जाए। समझ में आ रही है? तो आपको स्पीड वहां पे स्लो करने हैं, क्योंकि आपको अपनी अगली वर्ड को हमेशा स्कैनिंग पोजीशन में डालिए। अभी आप स्लो जा रहे हैं, आने वाले मिनट में, आने वाले सेकेंड्स में आप रफ्तार पालेंगे। विद इन 2 मिनट 3 मिनट 4 मिनट टाइम को स्पेंड होने दीजिए, क्योंकि आपको फोकस रहने हैं कि हमें एक्यूरेसी और स्पीड दोनों को लेके चलने हैं। और बैलेंस बहुत बड़ी चीज़ है, बैलेंस। जो लोग स्पीड के ऊपर और एक्यूरेसी के ऊपर बैलेंस बना पाते हैं, उन्हीं लोगों की जो है सिलेक्शन हो पाती है टाइपिंग एग्जाम में। ओके, तो आपको अगली वर्ड हमेशा स्कैनिंग पोजीशन में रहनी चाहिए कि हम टाइपिंग के दौरान स्कैन करते रहें अगली वर्ड कौन सी है। और अगर हो सके तो आप डिक्शनरी के कई सारे वर्ड मीनिंग को जरूर, उसकी जो स्पेलिंग होती है वो ध्यान में रखें। जैसे मैंने बताया कि अपॉर्चुनिटीज जो एक लगभग 8 to 9 10 कैरेक्टर की है, अगर आपको उसकी स्पेलिंग याद है तो आप फटाफट उसकी स्पेलिंग टाइप कर दीजिए। आपको देखने की जरूरत नहीं है कि अपॉर्चुनिटीज में क्या स्पेलिंग लिखी हुई है। आपको जिस वर्ड मीनिंग की स्पेलिंग आ रही है ना, तो आप उसे जल्दी से जल्दी टाइप कर पाएंगे, क्योंकि आपके दिमाग में वो कैलकुलेशन चल रही है कि उस स्पेलिंग की क्या वर्ड है। तो स्पीड में इतनी सारी बातें हैं जो आपको खासकर ध्यान में रखनी होगी। चौथी जो टॉपिक है एग्जाम सिलेक्शन से रिलेटेड, वो है एक्यूरेसी। जी हाँ दोस्तों, एक्यूरेसी बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है। अगर हम बात करें तो कंप्यूटर टाइपिंग की जो सफलता है वो स्पीड से कई ज़्यादा मायने रखती है एक्यूरेसी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप 20 की भी रफ्तार से टाइप किए हैं और एक्यूरेसी आपकी 100% है, 98% है, 99% है, आपकी सिलेक्शन की उम्मीद उतनी अच्छी हो सकती है। लेकिन जो लोग 40 के स्पीड से टाइप किए हैं लेकिन एक्यूरेसी उनकी 75 70 है, उनकी सिलेक्शन की जो उम्मीद है वो आप उनके ऊपर ज़्यादा दावा प्रेस कर चुके हैं आपके सिलेक्शन होने का, क्योंकि आप जो है एक्यूरेट टाइप किए हैं। क्योंकि ये मान के चला जाता है कि वो एक्यूरेसी पे ध्यान दिया है, कल को स्पीड पा सकता है, राइट। तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा कि एक्यूरेसी के टाइम पे आप आराम से टाइप करें। लॉन्ग वर्ड मिला, अपने गति को स्लो कीजिए, ब्रेक लगाइए। जैसे आप बाइक चलाते हैं, कार चलाते हैं, तो जैसे ही रोड पे ब्रेकर आती है तो आप अपने ब्रेक लगाते हैं, ब्रेकर पे आराम से चलते हैं और देन फिर अपने रफ्तार को बढ़ाते हैं। सेम कंडीशन आपके टाइपिंग स्पीड के साथ भी अप्लाई होती है कि जब आपको कोई पैसेज मिला टाइप करने के लिए, अगर उसमें लॉन्ग वर्ड है, ब्रेक लगाइए। लॉन्ग वर्ड के बाद जो शॉर्ट वर्ड है, 2 3 4 5 कैरेक्टर तक के वर्ड को शॉर्ट वर्ड माना जाता है। मोर देन 8 कैरेक्टर अगर है तो उसको लॉन्ग वर्ड माना जाता है। तो
तो 4, 5, 8 कैरेक्टर तक का अगर कोई वर्ड है आसानी से रफ्तार पकड़ के काम कीजिए, लेकिन मोर देन 8 कैरेक्टर है, 9, 10, 11, 12, 13 कैरेक्टर में जा चुकी है वो वर्ड, तो आपको ब्रेक लगाने की जरूरत है, क्योंकि एक्यूरेसी आपको ध्यान में रखने हैं कि हमें वो लॉन्ग वर्ड भी सही से टाइप करने हैं, 100% अपना देना है। आपको हमेशा कॉन्संट्रेट रहना होता है एक्यूरेसी के रिगार्डिंग, क्योंकि एक्यूरेसी में ही लोग नर्वस हो जाते हैं। एक्यूरेसी से मुझे एक ख्याल आया कि अगर आप सपोज 10 मिनट का एग्जाम दे रहे हैं और फर्स्ट मिनट में आप 2 गलती कर दिए, 3 गलती कर दिए, तो आपके दिमाग में ये कैलकुलेशन बैठ जाती है कि आने वाले 9 मिनट में अगर मैं 2-2, 3-3 गलती चला गया तो लगभग 20 से 25 गलती कर बैठूंगा, जो हमारे सिलेक्शन के दौरान 15 गलती ही माफ़ है या 10 गलती ही माफ़ है। ओके, तो ये दिमाग में नहीं रखिए कि हमने पहले कितना गलती किया, आने वाले मैटर को देखिए और उसमें ये कोशिश कीजिए कि आने वाला मैटर को जो है हम 100% दें, राइट। विद इन 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, अगर आप 3, 4, 5 मिनट को भी गलती वर्ड टाइप कर चुके हैं, आने वाले 5 मिनट को आसानी से टाइप कीजिए। दोस्तों लास्ट में मैं कहना चाहूँगा मोटिवेशन। आपको अपने आप में मोटिवेटेड रहने हैं, राइट। आपको ये ध्यान रखना है कि कभी भी मैंने जो कहा कि 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन में स्पीड आ जाती है, तो ऐसी बिल्कुल भी बात नहीं है। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। ओके, अगर आप रफ्तार पा भी लिए हैं और प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो आपकी रफ्तार आने वाले टाइम में घट जाएगी। ओके, तो आप हमेशा टाइपिंग की प्रैक्टिस में लगे रहिए, टाइपिंग करते रहिए, कीप गोइंग, कीप गोइंग, कीप गोइंग। ओके, आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। आपको हमेशा प्रैक्टिस करते रहना है। प्रैक्टिस करेंगे, आज 35 की स्पीड है, कल 40 की होगी, 40 की होगी, कल को 50 की होगी, देन 60 भी अचीव कर सकते हैं और 70 और 80 भी अचीव कर सकते हैं अगर प्रैक्टिस है तो। लेकिन प्रैक्टिस आप ये सोच के छोड़ दिए कि अरे हम तो प्रैक्टिस 40 वर्ड पर मिनट कर ही लेते हैं, 45 वर्ड पर मिनट कर ही लेते हैं और अब छोड़ देते हैं, जब एग्जाम होगा तब देखेंगे। तो ऐसे बहुत सारे जो थिंकिंग है ये आपको डिस्ट्रॉय कर देती है। आपको हमेशा आधे घंटे भी, 1 आवर भी कम से कम टाइपिंग की प्रैक्टिस जरूर करते रहिए। कोई भी पैसेज को सामने में लीजिए और उसको टाइपिंग कीजिए, कोई भी मैटर को लीजिए और टाइपिंग कीजिए। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। आपको ये हमेशा मोटिवेशनल जो थॉट है वो आपको ये ध्यान में रखना होगा कि प्रैक्टिस ही एक ऐसी चीज़ है जो आपको परफेक्ट बनाएगी, और आप अगर परफेक्ट बनेंगे तभी आप एक्यूरेसी को अचीव कर पाएंगे, जो कि 100% एक्यूरेसी होती है, या मोर देन 90% एक्यूरेसी तभी आप अचीव कर पाएंगे जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं। प्रैक्टिस से ही आप परफेक्ट बन सकते हैं, इस बात को खासा ध्यान रखिए। और जैसा कि अभी 7 to 8 डेज बाकी है बेल्ट्रॉन कंप्यूटर टाइपिंग के लिए, या अदर कोई कंप्यूटर से रिलेटेड अगर आप टाइपिंग एग्जाम देते हैं आने वाले फ्यूचर में, तो इस वीडियो को अगर आप देख रहे हो तो ज़रूर आप इन सारी पॉइंट को कंसीडर करें और अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करें। इम्प्लीमेंट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग वीडियो देखते हैं, इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं। इम्प्लीमेंट कीजिए, उसको अपने ऊपर उसको अप्लाई कीजिए और ये कोशिश कीजिए कि जो भी बातें हमने इस वीडियो में रखी है, चाहे वो आपके सिटिंग पोजीशन से रिलेटेड हो, होम पोजीशन से रिलेटेड हो, स्पीड से रिलेटेड हो, एक्यूरेसी से रिलेटेड हो, जो भी पॉइंट आपके लिए मैं इस वीडियो में रखा हूं, उसको हमेशा अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कीजिए, तभी आप जो है कंप्यूटर टाइपिंग के एग्जाम में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और ये बहुत ही ईजी है जब आपको स्पीड और एक्यूरेसी पकड़ में आ जाती है और आप बैलेंस में चलने लगते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर कोई कमेंट है, कोई डाउट है, तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें और इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको इस वीडियो में कुछ अच्छा सीखने को मिला। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच।